हेलो फ्रेंड्स, सो वेलकम माय चैनल कम लैप इन्फो। आज आया हुआ है प्रोडक्ट कंपनी का कीबोर्ड, जो कि स्लिम कीबोर्ड बोलते हैं इसको, कि चिकलेट सीरीज़ में आया हुआ है। एंड ओके, सो प्रोडक्ट जो बनाती है आपको कॉटरेज के लिए पाउडर्स कंपनी के है, जो कि अब कीबोर्ड्स भी बनाने लगी है। ओके, सो अब चलते हैं इसका कीबोर्ड्स के बारे में, देखते हैं इंटरफेस किस टाइप का है और किस क्या क्या फीचर्स है इसमें। सबसे पहले ब्रांडिंग दी गई है प्रोडक्ट की, डार्कलिंग्स एंड ओके एंड प्रोडक्ट टू वी फर्स्ट मेड इन इंडियन प्रोडक्ट्स का दिया है। ओके, सर्टिफिकेट टू सिल्वर्स एंड कॉपर कनेक्शन दिया है, मतलब वायरिंग कनेक्शन है। एंड फेदर्स चिकलेट कीबोर्ड, मतलब चिकलेट कीबोर्ड की सीरीज़ में चिकलेट कीबोर्ड है ये, जो कि और इस कीबोर्ड में आपको स्लिम कीबोर्ड जो आपके आते हैं वो इस टाइप के। अब वारंटी में दिया गया है, इसका 1 ईयर की वारंटी है। ओके, राइट साइड में देख लेते हैं, इसका फेदरिंग दिया गया है, मतलब फेदर दिया है, प्रोडक्ट ब्रांडिंग दिए गया है। और लेफ़्ट साइड में भी देख लेते हैं प्रोडक्ट एंड फेदर चिकलेट कीबोर्ड। ठीक है, बैक साइड देखना है तो बैक साइड में इसका स्पेसिफिकेशन दिया है। ओके, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोग वीडियो को तो पूरा देख लेते हो, अगर लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब नहीं करते हो, और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब से नई वीडियोस मिलती रहेंगी इसी तरह की आपको। ठीक है, और 70% नॉट सब्सक्राइब वाले लोग हैं ज़्यादातर, और सब्सक्राइब वाले 10% हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, प्रोडक्ट दिया गया है, सिल्वर कॉपर कनेक्शन दिया है, फास्ट रिस्पॉन्स दिया गया, लॉन्ग लाइफ दिया गया, लीस्ट सिग्नल लॉस दिया गया। ठीक है, और कीबोर्ड में जो नॉर्मली कीबोर्ड बटन्स होते हैं 104 होते हैं, वो तो आपको पता ही है। ओके, लो प्रोफाइल चिकलेट कीबोर्ड्स हैं, 12 मल्टी इन इफ कीबोर्ड कीज दी गई हैं, एक्सपेंडेड कंफर्टेबल दिया गया, लॉन्ग की पर्सनल लॉन्ग कीज दिया गया है। और इसके बाद दिया है आपको इजी टू रीड की दिया है, लॉन्ग केबल्स दिए गया है, अच्छी बात है। और कि कॉम्पैक्ट एंड सीस डिज़ाइन दिए गए, एवीएस प्लास्टिक दिया गया है, रुपीज़ एंड फ्रंट कीबोर्ड की दी गई है। ओके, अब इस साइड में देख लेते हैं और इसके प्राइसिंग्स के बारे में। तो वायर्ड वाला कीबोर्ड है, वायरलेस नहीं है। ओके, मॉडल फेदर दिया गया है, और आयरन ब्लैक एंड प्लेस दिया, यूएसबी मॉडल टाइप्स यूएसबी पोर्ट्स दिए गए पावर्स के लिए, 6.1 दिया है, क्वांटिटी 650, इसकी प्राइसिंग दी गई, इधर इंपोर्टेड दिया गया है। चलिए, 1 ईयर की वारंटी है, इधर क्यूआर कोड दिया गया है। चलिए, यूएसबी है। अब चलते हैं, इसका इंटरफेस देख लेते हैं किस टाइप का है। ओके, चलिए, तो कीबोर्ड स्लिम है, जो डेल टाइप का आता है आपका उसी टाइप में है, बस इसकी प्राइसिंग में कंफर्मेशन है कि आप इसको थोड़ा कम ही रहेगा इसका प्राइस, और डेल जैसा ही है। डेल और एचपी के जो आते हैं स्लिम कीबोर्ड जो रहते हैं आपके, वो ही रहेंगे। ओके, आप इसको डेमो अमेजोन और फ्लिपकार्ट से इसको बाय कर सकते हैं। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे इसका इंटरफेस लुक किस टाइप का रहेगा, अच्छा है, बाकी कीबोर्ड है। ओके, अब सबसे पहले तो इसकी कीबोर्ड्स की देख लीजिए कितनी अच्छी है, और इसकी मल्टी फंक्शन दिया गया है वॉल्यूम कंट्रोलिंग के लिए। इधर आपको जो वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2 एंड म्यूट एंड म्यूजिक्स के लिए दिया गया, इधर से आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, जो भी आप म्यूज़िक चला रहे होंगे यूट्यूब में और टाइपिंग कर रहे होंगे, तो इधर से आप म्यूट कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं म्यूज़िक को। ठीक है, कीबोर्ड से ही। अब इसकी कीबोर्ड्स की जो रहती है नॉर्मली आपकी 104 रहेंगी कीबोर्ड्स की, स्लिम कीबोर्ड से। इधर इसकी ब्रांडिंग दी गई है, कीबोर्ड अच्छा है टाइपिंग्स के लिए, और बाकी आपकी ऑफिस वर्किंग के हिसाब से भी ठीक है। बाकी मैं गेमिंग के लिए सजेशन इसलिए नहीं बताऊंगा, क्योंकि जो गेमिंग है वो आपकी कीबोर्ड्स मैकेनिकल टाइप की होना चाहिए उसकी कीबोर्ड्स की, जो आपके अच्छी रहती हैं। चलिए, अब बैक साइड भी देख लेते हैं। तो बैक साइड इसकी कुछ नहीं, इसकी मैन्युफैक्चरिंग दी गई है। ओके, ECS करंट दिया गया है, करंट सर्किट्स इन दिस इज डिवाइस इन कंप्यूटर पार्ट्स इन ऑपरेशन इन सब्जेक्ट इन फॉलोइंग कंडीशंस। ठीक है, फॉलोइंग कंडीशन एंड मेड इन इंडिया है, जो कि आपका मेड इन इंडिया है। और इधर R07/22 दिया है मॉडल। ओके, इधर आपका वायरलेस के लिए भी दिया गया है, इसको बना सकते हैं। बाकी तो मुझे वायर्ड ही वाला लग रहा है। लेंथ केबल जो है इसकी देख लेते हैं, लेंथ केबल के बारे में बताना था। और लेंथ आपकी जो आज का है प्रेजेंट टाइम में आपका सी पोर्ट से, वो USB पोर्ट से, तो USB पोर्ट से ही आप इसको पावर देके ऑन कर सकते हैं, डेस्कटॉप, लैपटॉप और भी डिवाइसेस में। ठीक है, मोबाइल्स में। चलिए, इसकी केबल लेंथ देख लेते हैं कितनी है और अच्छी कितनी रहेगी। अच्छा है, केबल लेंथ में केबल अच्छी है,
1 मीटर 1.5 मीटर्स इसकी केबल लेंथ है। अच्छी केबल्स है जो आप इसको इजीली अपने कंप्यूटर लैपटॉप में लगा सकते हैं और आप कंफर्टेबल से अपने इसको रख सकते हैं कीबोर्ड्स को, ठीक है। और कीबोर्ड क्वालिटी भी इसकी, वायरिंग क्वालिटी जो केबल्स क्वालिटी है ठीक है। बाकी ओके सो अच्छा है कीबोर्ड, मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि HP जो डेल है उसी टाइप में आपका है। ये प्रोडक्ट कंपनी ने भी बनाया है। आप इसको इधर से बाय कर सकते हैं, अमेज़ॉन डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट से। ओके सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब से नई नोटिफिकेशन मिलेंगे फॉर कंप्यूटर लैपटॉप इंफॉर्मेशन। ओके 1 मिनट्स और इसके नम लॉक्स दिए गए हैं, नम लॉक्स एंड इधर दिया गया है आपका वही कैप लॉक्स दिया गया है और इधर दिया है आपका स्क्रॉल लॉक, ठीक है। ये आपका स्क्रॉल लॉक दिया है। ओके थैंक यू।